हिचकी हमारे शरीर की एक प्रक्रिया है। वैज्ञानिकों के अनुसार हिचकी का सीधा संबंध सांस से है। अगर हमारे पाचन या श्वसन तंत्र में गड़बड़ी और अत्यधिक हलचल हो तो हिचकी आने लगती है। पेट और फेफड़ों के बीच स्थित डायाफ्राम और पसलियों की मांसपेशियों के संकुचन के कारण हिचकी आती है। आम तौर पर जब आप सांस लेते हैं तो डायाफ्राम इसे नीचे की ओर खींचता है और सांस छोड़ने पर यह आराम की स्थिति में वापस आ जाता है। डायाफ्राम के सिकुड़ने से फेफड़े तेजी से हवा खींचने लगते हैं, जिससे व्यक्ति को हिचकी आने लगती है। हिचकी आने का कारण भी पेट से जुड़ा होता है। अगर आप ज्यादा खाना खा लेते हैं तो पेट बहुत फूल जाता है, तो इससे भी हिचकी आने लगती है।